A very good evening, ladies and gentlemen. I, Muskan Bhatte, would like to welcome you all to the Orange City Literature Festival organized by SGR Knowledge Foundation. I'm your anchor for this session, and the topic for this session is Life After 60, Explore the New Beginnings. On this amazing evening, it's my privilege to welcome our speakers, Ankita Jain ma'am, Anindita Anand ma'am, and Mr. Vinod Kaza. अंकिता जी की शिक्षा बनस्थली यूनिवर्सिटी से एमटेक में पूरी हुई। उन्होंने एक वर्ष सीडैक पुणे में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में बतौर रिसर्च एसोसिएट कार्य किया। बंसल इंजीनियरिंग कॉलेज भोपाल में बतौर असिस्टेंट प्रोफेसर 7 माह काम अध्यापन किया। वर्तमान में अंकिता जी 5 वर्षों से एग्रो फर्म वैदिक वाटिका की निर्देशक है। अंकिता जी सन 2012 से लेखन में सक्रिय हुई, जब उनके लिखे गीत 143 हे मुंबई आई लव यू मुंबई पर बना फ्लैश मॉब लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में चयनित हुआ। इनकी लिखी 2 दर्जन कहानियां बिग एफएम के 2 प्रसिद्ध कार्यक्रमों में प्रसारित हो चुकी है। मार्च 2017 में अंकिता जी की पहली किताब ऐसी वैसी औरत प्रकाशित हुई, जो कम समय में ही जागरण निल्सन बेस्ट सेलर बनी गई। अंकिता जी की दूसरी किताब मैं से मां तक पाठकों के बीच काफी पसंद की जा रही है। अंकिता जी प्रभात खबर अखबार की साप्ताहिक पत्रिका सुरभि एवं लल्लन टॉप न्यूज पोर्टल पर अपने माँ इन मेकिंग कॉलम के लिए भी चर्चित रही हैं। उनके लेख आहा जिंदगी, इंडिया टुडे, आई चेक, नवभारत टाइम्स गोल्ड में प्रकाशित होते रहते हैं। इन दिनों अंकिता जी राजस्थान पत्रिका के लिए मासिक संपादकीय भी लिख रही है। Ms. Anandita Anand ma'am has been working with clients along with their families on issues like clinical depression, aggression, romantic relationships, parent-child relationship, teacher-student relationship, tantrums, autism. She has been working in training Delhi police personnel in emotional and professional management. Since last 3 years, she is now working with a number of organizations and schools in training their interns and employees in identification of disorder, work-life balance, time management, and emotional management. Moderator for this session is Swati Naidu ma'am. Swati Naidu ma'am is from Nagpur. In her words, the eldest daughter to doctors, mothers of 2 wonderful children, and mother to a doctor turned pastor. She is very creative and loves to being around nature. Mr. Vinod Kaza, Mr. Vinod Kaza is the founder of NGO Saksham Bharati. Saksham Bharati basically works in training the students in computer background. I would now like to hand over this session to our moderator, Swati Naidu ma'am. Thank you so much, Muskan. Thank you for the introductions of all our esteemed guests. And I just want to welcome everybody who's watching this and listening to us. Thank you for being with us today, and thank you for giving your precious time. And I just want to welcome our speakers once again. I want to tell you, audience, that we have speakers who are extremely different from extremely different careers and backgrounds, age groups, but extremely efficient and esteemed in their workplaces. So I want to welcome Mr. Kala, I want to welcome Andita Anand, and of course, Ankita. Welcome all of you to the panel and to this very interesting topic that we have today, Life After 60. Yeah, that's Thank an you, amazing Swati. Topic. You're most welcome, Ankita. Thank you for accepting and being with us today. So I look forward to your words of wisdom of enlightening us regarding this very sensitive but important topic that is life after 60. So I would like to hear Mr. Kala first. I mean, what is his take about life after 60? What does he think about it? How does he
see it, and what would he like us to know about it or think about in that particular area? So could you please speak with us? नमस्कार. 60 वर्ष के बाद किसी के भी क्या उसको करना चाहिए, क्या उसकी क्या जीवन क्या होता है, ये आपका आज का जो टॉपिक मेरे को बताया गया है वो आपने दिया है. 60 वर्ष एक बड़ी ही रोचक आयु है जिसके बारे में व्यक्ति सोचना शुरू करता है. यानी ज्यादातर ये माना जाता है 58-60 इज द एज ऑफ रिटायरमेंट फ्रॉम ऑब्वियसली फ्रॉम किसी की भी नौकरी से उसको रिटायर होना है या किसी भी किसी काम से उसको वो काम छोड़ना है और वो रिटायरमेंट एज मानी जाती है. तो 60 के बाद क्या कोई करेगा. उसके साथ ही वर्ड किया गया कि न्यू बिगिनिंग. पूरी तरह से नई बिगिनिंग तो शब्द मेरे को दिख रहा है बड़ा ऐसा अप्रोप्रिएट नहीं है वहां पर. न्यू बिगिनिंग इज वेरी डिफिकल्ट, बहुत कठिन सी बात है. 60 वर्ष के बाद वो क्या करेगा ये बड़ा इंपॉर्टेंट बहुत है, क्योंकि 60 वर्ष तक व्यक्ति सब कुछ जो भी उसको जिंदगी जो भी उसको प्रोफेशनल करियर में प्राप्त करना है या उसको कोई पैसा जो कमाना है वो जिंदगी वो उन अवस्थाओं से आगे बढ़ चुका होता है. तो 60 के बाद वो क्या क्या वो कर सकता है. ऑब्वियसली क्या जो उसको अनुभव है क्योंकि अब उसकी पारिवारिक आवश्यकताएं तो उतनी ज्यादा नहीं रहती है, फैमिली कमिटमेंट जिसको कहते हैं वो उतनी ज्यादा नहीं होती. पर हाँ उसको अनुभव अच्छा होता है, वो काफी ऐसी चीजें कर सकता है जिस मतलब बहुत कम समय में वो चीजें कर सकता है या बता सकता है करना कैसे किया जाए जो बाकी अभी सीख रहे होते हैं या बाकियों को उसको जो भी एक्सपेरिमेंट भी करना है. अगर मानो किसी के पास उसकी कोई फाइनेंशियल कमिटमेंट ऐसी नहीं रहती है तो उस समय बहुत सारी चीजें ऐसी की जा सकती है. पर हाँ उसको वो जो भी उसको करना है उस समय में उस समय के 60 के बाद आज भारत की एवरेज एज जो है वो 72-73 इवन मोर देन दैट भारतीय आज की एवरेज एज जो है वो 72 से ज्यादा है. तो 12 वर्ष का पीरियड बहुत अच्छा पीरियड होता है कोई भी कुछ भी अगर करना चाहे 12 से 15 वर्ष के पूरे एक टोटल पीरियड में बहुत कुछ वो अचीव कर सकता है क्योंकि उसके पास अनुभव भी है, उसके पास पैसा भी है और उसकी बात पे उसको अपना पता भी होता है कि उसको क्या चीज आती है. हाँ पर उसको उसकी तैयारी जो है वो जरूर उससे पहले शुरू कर देनी चाहिए. अगर मानो उसकी हाँ वो सोचे कि नया शुरू करूंगा तो मेरे को नहीं दिखता है कोई भी जो है नया उस समय में उस नया कर सकता है. हाँ जिस चीज की उसको आदत है जो उसका टेम्परामेंट है जो उसका दिमाग उसको मानसिक रूप से तैयार है करने के लिए जरूर वो बहुत कुछ अच्छा कर सकता है और बहुत कम समय में कर सकता है अगर उसकी तैयारी उस बारे में पहले से पूरी हो तो. यस स्वाति. Yeah, thank you so much, sir. Thank you very much. And सही में बहुत important बात है कि अगर उसकी तैयारी हो तो अभी हम लोग ये देखते हैं कि बहुत सारे जो elderlies है हमारे बीच में वो जब ये एज में आते हैं 60s and 70s में बहुत ज्यादातर हमको ये दिखता है कि they are surprised, एकदम से surprise हो जाता है कि अरे we are not prepared, we are not ready for this. And suddenly that age comes to them. फिर एज के साथ जो कॉम्प्लिकेशंस है और हेल्थ इश्यूज है, रिलेशनशिप इश्यूज है, एकदम से या फाइनेंशियल इश्यूज है वो एकदम से आ जाती है. सो दैट इज आई थिंक अ वेरी क्रूशियल एस्पेक्ट दैट वी नीड टू बी रेडी फॉर दैट पर्टिकुलर टाइम ऑफ आवर लाइव्स. आई वुड आल्सो लाइक टू इनवाइट अनिता आनंद इफ यू कुड स्पीक. यू आर शी इज अ राइटर, शी हैज गॉट वैरिड एक्सपीरियंसेस, Ankita, if you could speak, she's a writer, she's got a varied experience, she's moved, traveled all over the world, she's a traveler, she's got a wanderlust spirit, aur bahut zyada logo ko dekha hai unhone, dusre countries mein bhi dekha hai, age group above 60 wale age group ke experiences bhi unke hai, and she was sharing with me. I would really like you to share with our audience, Ankita. What was your experience with the senior citizens and how did you, how aapka ye kaise change hua, perception kaise change hua unke, unke taraf kaise aapke perceptions change hue aur aap kya samajhti hai is bare mein? Thank you, Swati. I'm kind of agree with Vinod sir
कि आपकी प्रिपरेशन होनी चाहिए, विच इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग. अगर आपकी प्रिपरेशन नहीं है तो आप 60 के बाद क्या करेंगे ये समझने में आपको बहुत टाइम लगेगा, और आपकी डिपेंडेंसी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी ऑन योर चिल्ड्रन, ऑन योर सराउंडिंग पीपल जिनके साथ आप रह रहे हैं. तो आई विल स्टार्ट फ्रॉम द एज इन विच वी आर, इन विच आई एम. आई स्टिल नीड मोर 30 ईयर्स टू रीच 60, बट आई कैन से कि आई हैव टू प्रिपेयर फ्रॉम नाउ इफ आई एम प्लानिंग समथिंग आफ्टर 60 फॉर न्यू बिगनिंग्स. तो 30 के बाद आपको ये सोचना शुरू कर देना चाहिए कि आपके बच्चों की जब शादी हो जाएगी, आपके बच्चे जब पढ़ाई कंप्लीट करके अपनी जिंदगी बसा लेंगे और आपका काम कंप्लीट हो जाएगा, आप शायद जिंदगी में वो कुछ अचीव कर चुके होंगे जो आप करना चाहते थे, तो उसके बाद आपके पास क्या है नया करने के लिए. मैं यहाँ कंपैरिजन करूँगी थोड़ा सा भारत और भारत के बाहर के देशों में. वो इसलिए क्योंकि हमारे यहाँ जो जनरेशन प्रिपेयर होती है वो इस तरह होती है कि कुछ टाइम तक हमें स्कूल जाना होता है, उसके बाद हमें कॉलेज, फिर हमें एक नौकरी पानी होती है, और उसके बाद हमारी पूरी जिंदगी जो है वो हमारे परिवार के आसपास घूमने लगती है. हमारी जिंदगी का उद्देश्य बन जाता है बच्चों को पढ़ाना लिखाना, उनको बड़ा करना, उनकी शादी करना, उन्हें सेटल करना. लेकिन उनके सेटल होने के बाद क्या, ये शायद ही बहुत कम लोग सोचते होंगे. आज अगर मैं अपनी माँ से या मैं अपनी सासू माँ से या मैं अपने फादर एंड फादर इन लॉ से पूछूं कि आपके क्या प्लान्स हैं आफ्टर 50, तो वो कहेंगे रिलैक्स करना, क्योंकि वो अपनी जिंदगी में इतना कुछ दे चुके होते हैं खुद को और खुद के परिवार को कि उन्हें लगता है कि 60 के बाद तो भाई अब आराम कर लो बस. मेरा परसेप्शन जो चेंज हुआ वो चेंज हुआ रोम जाकर. उससे पहले तक भी बहुत सारी चीजें थी जिन्होंने मुझे बदला. जब मैं भारत में भी घूमती हूँ तो एक बार मैं ट्रैवल कर रही थी और मुझे साउथ की दो लेडी टीचर्स मिली जो दिल्ली आ रही थी, एंड देवर अराउंड 65 और 67, और देवर सो मच कॉन्फिडेंट देन माई मदर और माई सराउंडिंग फैमिली एल्डरली जो फीमेल्स थी. उनको देख के मुझे लगा कि वाओ, मतलब ऐसी फीलिंग आती है जो बुजुर्गवार महिलाएं होती हैं जो बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट होती हैं, उन्हें किसी चीज की डिपेंडेंसी नहीं होती, उनको देख के वाओ वाली फीलिंग आती है. लेकिन ऐसी महिलाएं या ऐसे पुरुष हमारे समाज में बहुत कम देखने मिलते हैं, क्योंकि उनके मन में ये बात बैठ जाती है कि हमने अगर 60 साल तक अपनी जिंदगी अपने परिवार को दी तो अब हमारी डिपेंडेंसी हमारे बच्चों पे है, अब वो हमारी केयर करें, हमने उनकी केयर की अब वो हमारी केयर करें. तो ये जो मेंटालिटी है इसको थोड़ा सा हमें चेंज करने की जरूरत है. हमारी हमारे जो एल्डर्स हैं उनको ये सोचना चाहिए कि ठीक है अभी तक आपने अपनी जिंदगी अपने परिवार को दी, अब थोड़ा अपने लिए दीजिए, थोड़ा अपने लिए जिए. ये सोचें कि आप उस समय में क्या करना चाहते थे जब आपके सामने आपका बच्चा बड़ा हो रहा था लेकिन आप नहीं कर पाए, क्योंकि आपका बच्चा बड़ा हो रहा था, आपको अपना समय उसको देना था. रोम में जब मैं घूम रही थी तो वहां पर रोड क्रॉस करते हुए एक अराउंड 70 ईयर्स की लेडी मेरे से टकराती है. हम लोग रोड क्रॉस कर रहे हैं, उसके हाथ में एक ट्रॉली है, वो एक स्कर्ट पहने हुए और एकदम सूटेड वूटेड टाइप है, उसके चेहरे पे झुर्रियां हैं जिसको देख के पता चल रहा है कि वो एक एजेड लेडी है. लेकिन जब उसकी आंखों से मेरी आंखें मिलती है तो उन आंखों में चमक है, उन आंखों में कॉन्फिडेंट है, उन आंखों में ये नहीं है कि मैं 70 साल की होके अपना बोझा ढोके ले जा रही हूँ, अपना सूटकेस उठा के ले जा रही हूँ. हमारे यहाँ अगर हम किसी 70 साल की औरत को अपना सूटकेस उठाते हुए देखते हैं तो हमारे मन में ये आ जाता है कि यार कैसे, इसका बेटा नहीं उठा सकता था क्या, या इसके बच्चे नहीं उठा सकते थे क्या. तो हमने अपनी मेंटालिटी में बना लिया कि उनको डिपेंडेंट होना चाहिए, लेकिन वहां वो नहीं था. वहां वो लेडी कॉन्फिडेंट थी, उसकी आंखों में चमक थी, दुख नहीं था कि मेरे साथ मेरे बच्चे नहीं है या कोई नहीं है. सेम ऐसा ही एक एक्सपीरियंस टर्की में हुआ जो मैंने आपसे भी थोड़ा बहुत शेयर किया था, कि वहां मुझे 4-5 महिलाओं का एक ग्रुप मिलता है जो चाइना से आई हुई थी, और वो लोग 65 से 70 के बीच की थी, और वो लोग किसी भी ट्रैवल गाइड या टूरिस्ट गाइड की हेल्प के बिना वर्ल्ड टूर पे निकली थी. और वो उनका प्लान था कि हमें 60 के बाद अपनी जिंदगी जीनी है, दुनिया घूमनी है और देखना है कि दुनिया कैसी होती है. ऐसे बहुत सारे लोग मुझे मिले हैं अभी तक जिनको देख के लगता है कि हमारा अपना फर्ज बनता है परिवार को देना, ठीक है, लेकिन हमारा अपने लिए क्या फर्ज है ये भी हमारी जनरेशन से शुरू होना चाहिए. और हमें भी मोटिवेट करना चाहिए अपनी माओं को, अपने पिताओं को, कि आपने जी लिया हमारे लिए जितना जीना था, अब आप थोड़ा अपने लिए जीना शुरू कीजिए.
ये पहचानना शुरू कीजिए कि आप अपनी जवानी के दिनों में क्या ऐसा करना चाहते थे जो आपसे मिस हो गया, शायद वो आप अभी कर लें। भारत में एक ग्रुप है जो 50+ हिमालयन ग्रुप के नाम से है, वो शायद ये एग्जैक्टली उसका नाम है, जिसमें 50+ औरतें हिमालय की ट्रेवलिंग करती हैं, घूमने जाती हैं, चढ़ाई करती हैं। ऐसे बहुत सारे नए नए ग्रुप्स फॉर्म हो रहे हैं, तो इन ग्रुप्स के बारे में हमें हमारे एल्डर्स को बताना चाहिए और उन्हें वो स्फूर्ति देना चाहिए जिससे वो 60 के बाद खुद को बूढ़ा कमजोर महसूस ना करवाएं, उनके अंदर वो ताजगी बनी रहे कि ठीक है जिंदगी के 12-15 साल बाकी है तो हम जिंदा दिल होकर जिएंगे। ये परसेप्शन मुझे मोटिवेट करता है। थैंक यू सो मच अंकिता, थैंक यू सो मच। और सही में आपकी जो एक्सपीरियंसेस है दैट हैज रियली यू नो मेड अस थिंक कि सही में हमारे यहाँ पे भी हमको ये चेंजेस लाना जरूरी है। मुझे एक बहुत इम्पोर्टेंट बात ये लगती है, हमारा जो कल्चर है, इंडिया का जो कल्चर है, पहले जो जॉइंट फैमिली थी और हमारे साथ पूरी फैमिली रहती थी, तो इन लॉज के साथ में अगर बेटे हैं, दो या तीन बेटे हैं, तो तीनों बेटे साथ में रहेंगे, उनके पूरे बच्चे साथ में रहेंगे, सभी लोग साथ में रहते थे। और टेकिंग केयर ऑफ दी एल्डर्स, बड़ों का ध्यान रखना, वो ऑटोमेटिकली हो ही जाता था, मतलब यू नो हो जाता था। पर अब जो एक ट्रेंड या एक जो चेंज जो हुआ है कि बच्चे, एक तो न्यूक्लियर हो गई फैमिलीज, गांव से भी लोग बाहर आ गए कमाई के लिए या पढ़ाई के लिए, और फिर यहाँ पे सेटल हो गए, फैमिलीज न्यूक्लियर हो गई है, और फिर बाद में क्या कहते हैं, न्यूक्लियर फैमिली होने के बाद जब बच्चा पढ़ के या तो दूसरे शहर चले जाता है या दूसरे देश चले जाता है और पेरेंट्स अकेले रह जाते हैं, तो यहाँ पे ये फैमिली तो शिफ्ट हो गई बट मेंटालिटी वही है। तो मैं इनवाइट करूंगी अनंतिता आनंद, शी इज अ साइकोलॉजिस्ट एंड बहुत सारे ऐसे कॉम्प्लिकेटेड केसेस और बहुत साइकोलॉजिकल केसेस उन्होंने हैंडल किया है, तो आई एम श्योर शी विल लाइक टू स्पीक ऑन स्पेशली ऑन दिस एस्पेक्ट ऑफ जो साइकोलॉजी जो होती है एल्डर्स की या द यूथ की अभी टूवर्ड्स द एल्डर्स। पहले के जमाने में जब छोटे बच्चे भी ये देखते थे कि हमारे मम्मी डैडी जो है वो अपने पेरेंट्स का बहुत ध्यान रखते हैं, अभी के जो बच्चे जो देखते हैं वो सिर्फ पेरेंट्स को काम करते हुए देखते हैं क्योंकि उनके पेरेंट्स उनके साथ है नहीं, उनके ग्रैंड पेरेंट्स उनके साथ है नहीं, तो वो भी कैरी फॉरवर्ड नहीं होता दैट सेंस ऑफ सर्विस। सो कुड यू स्पीक टू अस अबाउट दैट आनंदिता। थैंक यू सो मच स्वाति, एंड आई थिंक फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बहुत ही ज्यादा इंस्पायर्ड फील करती हूँ व्हेन आई हियर पीपल लाइक विनोद जी एंड अंकिता जी हु गिव सच नाइस पर्सपेक्टिव्स अबाउट सच इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स। सो थैंक यू सो मच टू ऑल द पैनलिस्ट्स हू हैव स्पोकन। आई हैव अ लॉट ऑफ इंटरेस्टिंग पर्सपेक्टिव्स टुवर्ड्स इट एंड स्पेशली फ्रॉम द पॉइंट ऑफ मेंटल हेल्थ। I would like to begin by asking you, since Swati, आप यहाँ moderator हैं, तो unfortunately आप ही हैं जिनसे मैं interact कर सकती हूँ। So, age क्या होती है? What is age? If you understand, हर उम्र के साथ कुछ set of expectations set कर दी गई हैं बचपन से। यानी एक साल का हो गया बात नहीं करता, इसके दांत नहीं आए, ये चलता नहीं है, that becomes a problem। ये चार साल का हो गया इसको ABCD नहीं आती, that becomes a problem। या ये चार साल का हो गया और इतना ज्यादा कर लेता है, ये तो कुछ ज्यादा ही तेज है। सो एवरी एज इन एवरी कल्चर हैज सर्टेन सेट एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम अ पर्सन, राइट? करेक्ट। नाउ सिमिलरली 60 हैज एन एक्सपेक्टेशन। सो द मोमेंट आई से आप 60 साल के हो, हर एक इंसान के दिमाग में एक ऐसे इंसान का चित्र बनता है, इमेजिनेशन बनती है, जिसकी लाइफ अब सत्संग में, शांति में, ठहराव में, डिपेंडेंसी में बीतनी चाहिए। दैट्स द माइंडसेट आई वुड लव फॉर द एंटायर जेनरेशन, नॉट जस्ट यूथ बट ऑल जेनरेशन टू चेंज। ऐसा हम कब करेंगे कि मैं बोलूं 60 और हम इमेजिन करें एक दौड़ती हुई औरत जो जाके भाग के ग्रोसरीज ले आती है, या एक ऐसी औरत जो खुद की कंपनी चलाती है, राइट? सो फर्स्ट थिंग इज विच आई फील वी हैव मेड एज आवर केज। हम लोगों ने उम्र को एक किस्म के डब्बे में बंद कर दिया है कि इस उम्र में, इस उम्र में, इस उम्र में, इस उम्र में। मेरा सिर्फ एक सवाल है सभी सुनने वालों से, ये रूल्स किसने बनाए और जिसने भी बनाए हम क्यों मान रहे हैं?
फनी बात ये है हमारी स्पीशीज की, हम क्वेश्चन नहीं करते, हम मानते ही रहते हैं कि अच्छा रूल बना हुआ है, सब लोग करते हैं तो मैं भी कर लेती हूँ, जिसकी वजह से अ लॉट ऑफ पीपल आर सफरिंग हु रीच 60. अनफॉर्चुनेटली ऑल ऑफ अस आर सफरिंग. अब अगर मैं 30 साल की हूँ और मेरी शादी नहीं हुई है, मैं 32 की हूँ मेरी शादी नहीं हुई, तो मैं उस एज के डब्बे में फिट नहीं होती, वो भी प्रॉब्लम है. अब मैं 10 साल का बच्चा हूँ, मुझे अगर टेबल्स नहीं आते, वो भी प्रॉब्लम है. वैसे 60 के एज में वी एक्सपेक्ट कि वो अब इसके बाद इफ यू डोंट हैव अ स्पाउस आप शादी नहीं करोगे, शादी तो छोड़ दो, आप डेट ही नहीं करोगे. सो यूथ के लिए मैं बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, आई थिंक सब लोगों को पता होगा, टिंडर है, बम्बल है, बड़ी सारी डेटिंग साइट्स हैं. एल्डरली की डेटिंग साइट किधर है? कोई सोचता ही नहीं है कि उनके लिए डेटिंग साइट बनानी चाहिए, क्योंकि ये इतना ज्यादा बिजार लगता है कि उनके लिए कैसे हो सकता है ऐसा, राइट? विच मीन्स यू आर नॉट इवन रेडी कि हम उस जेनरेशन को एम्पावर्ड देख सके, राइट? सो वेरी इंटरेस्टिंगली आई हैव दिस नोशन एंड व्हेन आई थिंक अबाउट इट, इसके ऊपर दो तीन चीजों का बहुत प्रभाव है, जिस कल्चर में आप रहते हो, जिस इकोनॉमी में आप रहते हो. अब आप मुझे बता दीजिए डोनाल्ड ट्रंप की एज क्या है, या हमारे प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर की एज क्या है? सभी 60 से ऊपर है, वो तो रिटायर्ड नहीं है, राइट? या मुझे बता दीजिए कि अभी शीला दीक्षित जी का देहांत हुआ था, जैसे किस उम्र में गई थी, या इंदिरा गांधी वो किस उम्र की थी, या ये जितनी महिलाएं और पुरुष जो हाई स्टेटस जॉब्स कर रहे हैं, स्टीव जॉब्स की एज क्या है, इनमें से कौन सा इंसान है जो 60 से कम है? सो इफ यू विल नोटिस अ लॉट ऑफ पीपल आर वर्किंग. आई थिंक अंकिता की बात मुझे बिल्कुल सही लगी है, अगर आप बाहर चले जाएंगे इंडिया से, यू विल सी दे हैव अ वेरी एक्टिव लॉट ऑफ पीपल, विच आई विल कम टू इन नेक्स्ट 2 मिनट्स. माई पॉइंट बींग, वाई आर वी थिंकिंग अबाउट अ डिपेंडेंट माइंड सेट, एंड वाई वुड वी वॉन्ट देम टू हैव अ डिपेंडेंट माइंड सेट, कि अभी तो मेरा लाइफ खत्म, मेरी सेवा करो आके. ख्याल उसका रखा जाता है जिसके बस की नहीं है अपना रखना. तो हम उन्हें पहले ही कह रहे हैं कि 60 के बाद तुम्हारे बस की नहीं है. सो वी गिव सो मेनी सबकॉन्शियस मैसेजेस टू आवरसेल्व्स एंड टू आवर एल्डर्स दैट नाउ यू आर डन, इट्स डन फॉर यू, विच इज बिकमिंग अ मास कम्युनिटी, राइट? मेरा सबसे इंपॉर्टेंट जो एक चीज रहती है, जो मैं दो चीजों के बारे में बात करना चाहूंगी जो मुझे सोल्यूशन बेस्ड चीजें लगती हैं. सबसे पहली ये, आप सभी पैनलिस्ट से मैं पूछ लेती हूँ, किस किस का लाइफ इंश्योरेंस और हेल्थ इंश्योरेंस हुआ हुआ है? आई थिंक आई होप सबका हुआ हुआ है. हम सब करवाते हैं, राइट? क्यों करवाते हैं हम? स्वाति आप बताइए, आपने क्यों हेल्थ इंश्योरेंस लाइफ इंश्योरेंस करवाया? इट्स अ बैकअप प्लान, व्हाट इफ एनीथिंग हैपेंस, राइट? सो इट मेक्स यू फील सेफ कि कुछ फ्यूचर में मेरे साथ हो गया तो मैं सेफ हूँ, पैसा है अपने पास, राइट? या मेरी फैमिली सेफ है, राइट? वेयर इज आर सोशल इंश्योरेंस कि जब मैं बूढ़ी हो जाऊंगी, Do I have a community which will support me, make me feel independent, make me feel like, अरे तो क्या हो गया आपका स्पाउस नहीं, you can remarry, redate. Who has asked you कि सत्संग जाओ, आप अपना आप पोकर खेल लो, आप कैलीग्राफी क्यों नहीं सीखते, आप स्टॉक ट्रेडिंग क्यों नहीं सीखते, आप वास्तु क्यों नहीं सीख लेते हो, you're no more in a job, how about you learn something new, right? So where is my community? And ये काम अब हम लोगों का है जो अभी 60 के पहुंचे भी नहीं है, क्योंकि ये मेरा इन्वेस्टमेंट है मेरे बुढ़ापे में, कि मैंने भी 60 का होना है कभी. सो वुड आई वॉन्ट टू गेट ओल्ड इन टू अ कम्युनिटी जो मेरे को अब देख के सोचे कि चलो भाई अब इसकी सेवा करनी है, और हु वुड एक्चुअली ट्रीट मी लाइक समबडी एम्पावर्ड कि ये चिल सही तो है, इनको क्या जरूरत है हेल्प की, ये तो बहुत इंडिपेंडेंट है. तो वेयर इज आवर सोशल इंश्योरेंस, एंड आई वुड रियली लाइक टू इंस्पायर एंड टेल अ लॉट ऑफ पीपल दैट लेट्स मेक अ कम्युनिटी हु एक्चुअली एम्पावर्स यूथ राइट नाउ to build right now a community who pushes their grandparents कि आप घर में ऐसे खाली क्यों बैठे हो, आपको सेवा की क्या जरूरत है, या आप कुछ करिए क्यों नहीं, या start initiatives in which, जैसे कि अंकिता बता रही थी कि already there are so many groups, right? Where are more of these groups जहां पे opportunity हो कि okay मैं जाके बैठ सकती हूँ, काम कर सकती हूँ, मुझे खाली बैठने की जरूरत नहीं है. बाहर इंडिया से बाहर hospitals में mostly people above 60 start joining hospitals as volunteers, they do volunteer work, कि घर पे नहीं बैठना, आई एम स्टिल एक्टिव, बिकॉज दैट्स द कल्चर, एंड दैट्स द कल्चर वी हैव टू बिल्ड इन आवर कंट्री इफ आई वॉन्ट टू गेट ओल्ड इन टू अ गुड सोशल एनवायरमेंट दैट प्रोग्रेसिज मी, दैट एड्स टू माई ग्रोथ. सेकेंड बहुत इंपॉर्टेंट चीज जिसको मैं पॉइंट करना चाहूंगी, जो मिस हो जाती है, वी डोंट अंडरस्टैंड कि हमारा ब्रेन हमारा सबसे बड़ा एसेट है.
राइट. अब मैं आपको एक बात बताइए, मेरे को आप कपिल देव के बारे में सुने हैं राइट, आप कितने सारे क्रिकेटर्स के बारे में सुनते हो, फुटबॉलर्स के बारे में सुनते हो, उनको तो ये डीजेनरेशन और ये सब प्रॉब्लम्स नहीं होती, डिपेंडेंसी ये सब किस्म की दिक्कतें नहीं होती, ऐसा कैसे? बाहर जैसे अभी अंकिता ने बताया, आप इंडिया के बाहर चले जाइए, आपको कोई भी बूढ़ा वेजिटेटिव स्टेट में या ऐसे आओ मेरी सेवा करो स्टेट में मिलेगा नहीं. बड़े ऑफेंड हो जाते हैं कि तुमने मेरा थैला क्यों उठा लिया, तुमने मेरा काम क्यों कर दिया, ये मैं खुद करूंगी. ऐसा क्यों है? इट इज बिकॉज द मोर एक फिनोमिना है न्यूरोलॉजी में जिसे हम कहते हैं डीजेनरेशन. जब आप अपने दिमाग के खूब सारे न्यूरॉन्स का यूज नहीं करते हो, वो ऑटोमेटिकली डिके होने लग जाते हैं. तो जो आपके दिमाग के हिस्से इस्तेमाल नहीं हो रहे हैं वो डिके होने लग जाते हैं. फनी थिंग, इंडिया में हम 60 के बाद बहुत सारे हिस्से बंद कर देते हैं यूज करना, कि मेरे को हिसाब नहीं करना, मेरे को नौकरी पे नहीं जाना, मेरे को ये नहीं करना, वो सारे हिस्से कॉग्निटिवली डिके होने लग जाते हैं क्योंकि हम उन्हें इस्तेमाल ही नहीं करते अपने माइंडसेट और अपने लाइफस्टाइल की वजह से. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. इफ यू हु समबडी ऑलरेडी 60 अप्रोचिंग 60 और इफ यू हैव समबडी इन योर लाइफ हु इज 60 और अबव, इट इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट कि उनके ब्रेन का हर हिस्सा काम करते रहना चाहिए अंटिल दे आर अलाइव. एंड फॉर दैट इट इज वन ऑफ द इजिएस्ट थिंग्स. आप डेली बैठ के आप घर का हिसाब करने दो ने, राइट या एक कोई ऐसी जिम्मेदारी, या चलो आज आप मेरे को टेबल सिखाओ, या आप चलिए आज ये काम करिए. इफ योर ब्रेन स्टॉप्स, इफ यू डोंट पुट योर ब्रेन इनटू वर्क, जिसको हम खाली दिमाग शैतान का घर कहते हैं, वो शैतान का घर नहीं है, वो खाली दिमाग डीजेनरेट हो रहा है आपका. बिकॉज इफ यू डोंट यूज इट, इट इज एग्जैक्टली लाइक जब एक पगडंडी बहुत समय तक यूज नहीं होती, उस पर फूल झाड़ू बाड़ी उगाती है, पगडंडी बंद हो जाती है, वैसे आपका दिमाग बंद हो जाएगा. सो इसीलिए बहुत ज्यादा आप देखेंगे डिलीरियम में चले जाते हैं, बीमार रहने लगते हैं, क्योंकि योर बॉडी एंड माइंड आर नॉट वर्किंग. सो इफ यू फिजिकली स्पाइनली एंड ब्रेन वाइज कीप योर सेल्फ मेंटली एक्टिव इन एनी एक्टिविटी दैट यू लाइक, देर इज अ ह्यूज पॉसिबिलिटी दैट योर क्वालिटी ऑफ लाइफ विल बी मच बेटर इवन आफ्टर 60. सो आई थिंक दीज आर दी टू पर्सपेक्टिव्स आई रियली वॉन्टेड टू कीप फॉरवर्ड. एंड थैंक यू सो मच फॉर हियरिंग मी आउट, थैंक यू सो मच फॉर इन्वाइटिंग मी. And congratulations to everybody for the successful panel. Thank you so much, Anandita. That was wonderful. You know, I have seen people, elderly people, some of them who, as you say, you know, they have reached that senile degeneration stage. But then I have also seen 80 years old and 79 years old who are so sharp. They're so sharp that, you know, you're scared to go in front of them because they miss nothing. My grandmother, absolutely, she served as a OT in charge till she was 79 years old. Can you imagine that? And she was on her feet and so sharp, very sharp. So I've seen people like that. But I know one doctor, he's 83 years old and everybody's scared to go in front of him because he's that sharp. And his treatment is excellent. So there are people like that, you know, as you said. ऐसे लोग हैं जो बहुत sharp रहते हैं, पर ये बहुत सही बात है कि if you keep using your brain, you teach yourself new things to do, your brain, like any other muscle, you know, works like that. So that was wonderful. That was a wonderful insight. Vinod sir, आप सभी की बातें सुन रहे हैं, उसमें आप कुछ ऐड करना चाहेंगे और जो आपको ऐसा लगता है कि बहुत इम्पोर्टेंट है, और हमारे जैसे लोग अभी जिनको टाइम है जाने के लिए पर बहुत जल्दी वहां पहुंचने वाले हैं, और जो ऑलरेडी वो स्टेट में है, ऐसा कुछ हम कर सके ताकि थोड़ा सा लाइफ हमारा और बेहतर हो जाए, हमारी लाइफ की क्वालिटी अगर अच्छी हो जाए हम ऐसा, और अपार्ट फ्रॉम प्रिपरेशन जो आपने बहुत इम्पोर्टेंट कहा, उसके अलावा ऐसी कौन सी चीज हम लोग ने करनी चाहिए या हमने डेवलप करना चाहिए विद इन आवरसेल्व्स कि हम आगे अच्छी क्वालिटी लाइफ जी सके? हाँ, दो चीजें मैं जरूर कहना चाहूंगा उसमें. बहुत अच्छा अनंदिता ने कवर किया, अंकिता ने भी बहुत एप्रोप्रिएट चीजें बताई उसके बारे में. जो खास करके क्योंकि मैं 56 का हो रहा हूँ, मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ बाय प्रोफेशन, तो दो चीजें जो व्यक्ति को जरूर अपने बारे में सोच के रखनी चाहिए, एक तो अपने जाने का इंतजार ना करे, वो ये ना सोचे अपने दिमाग में ये ना बनाए कि बस अब तो मैं अपनी 60 आयु हो गई और अब मेरे को जाना है, तो डोंट वेट फॉर द डे ऑफ योर डाइंग, मतलब मैं ये अपने बारे में जरूर रखे. दूसरा जो है,
मेरे को एक हमारे बुजुर्ग हैं मिस्टर मैनिंग, उन्होंने वो ही 85 नाउ, उन्होंने कहा कि जो बड़े होते हैं दे शुड कीप देयर माउथ शट, मतलब अपना मुंह बंद रखें, बंद रखें यानी खाएं भी कम और कहें भी कम, मतलब जितना आवश्यक है उतना कहें, और दूसरा जो है अपना जो हाँ उनका फाइनेंशियल इतना होना चाहिए एंड कीप द माउथ ऑफ देयर पर्स ओपन, मतलब अपने पैसे उसके पास जरूर होने चाहिए चाहे जिसको भी देना हो और वो अपने हाथ से दे। अगर ये दो चीजें कोई भी करेगा तो 60 हो या 70 हो या 80 हो, अगर ये दो चीजें उसके पास होंगी उसके पास थोड़ा पैसा होगा, क्योंकि मैं इसमें कोई दो राय नहीं है कि किसी को भी कोई काम, क्योंकि इतना आयु के साथ उसको इतना अनुभव होता है कोई भी काम वो करना चाहेगा और मेरे को काम करना ही चाहिए, उसमें भी ये नहीं कि कहीं भी किसी को रुकना चाहिए, वो पर अपने इंटरेस्ट का विषय उसको चुन लेना चाहिए, उसको दूसरे सेक्टर में काम करना है उसको एज कंसल्टेंट कोई फाइनेंस, जैसे मैं तो हम सीए हैं तो हमको ऐसा रिटायर होने की बात नहीं आती है, पर जो भी उसको कुछ अपना एरिया जरूर चुन लेना चाहिए। हाँ उसमें सोशल सेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर उसको सामाजिक क्षेत्र में कार्य करने की एक उसका अपना माइंड सेट बना लेना चाहिए, क्योंकि सिर्फ अपने ये काम करना है तो व्यक्ति जाए जब तक वो अपने ये काम तो मेरे को दिखता नहीं तो उस पैसे की आवश्यकता रह जाती है, पर हाँ अपने पास उसके पास सफिशियंट पैसे हों हाँ काम बात कम करें, और चाहे वो परिवार में इंटरफेरेंस की बात हो चाहे वो अपना कहीं ऑफिस में भी है तो भी उसको अपने, क्योंकि वो इतना अनुभवी व्यक्ति है तो उसके तो अनुभव की कीमत है, वो अपने अपने मुंह को जो है ज्यादा उसको जो उसकी आदत पड़ भी जाती है कि हर चीज में जरूर उसको कहना है जरूरत नहीं है, थोड़ा देर से कहे और कम कहे तो वो मेरे हिसाब से एक सक्सेसफुल रिटायर्ड पर्सन जो है वो बहुत अच्छे से रिटायर्ड पर्सन, मेरे को नहीं पता आज मैं भी पीछे पढ़ रहा था कि कनाडा का जो भाग रहा है जिसने मैराथन जो थी वो उसने 60 साल के बाद भागना शुरू किया और वो 80 साल के आसपास की आयु का सरदार जी थे जो उन्होंने की मैराथन भाग सका था, वो तो अपने आप को फिजिकली फिटनेस जो है मेरे को दिखता है कि 60 के बाद की व्यक्ति को रादर उसको मैं यही कह रहा हूँ कि उसको नया नई शुरुआत नहीं करनी है, उसकी फिजिकल फिटनेस जो है वो जरूर अच्छी होनी चाहिए तो उसको जो भी स्वास्थ्य की परेशानियां हैं वो कम आएंगी, ये अगर दो तीन चीजें व्यक्ति कोई भी सोच के रखेगा और करता रहेगा शुरू कर देगा पहले से तो मेरे को नहीं दिखता कि 60 हो या 70 हो या 80 हो वो कोई ज्यादा दिस इज नंबर होगी, मतलब ये जो हमारे दिमाग में बंद हो रखे हैं कि हाँ ये 60 के बाद ये नहीं कर सकते ऐसा कुछ भी नहीं है, और जो नया भी करना चाहे तो व्यक्ति कर सकता है। स्वाति Yeah, thank you, sir. Thank you. Any of the guest speakers here, अगर आपको कुछ उसमें add करना है या आपको एक मिक से कुछ question पूछना है तो you're welcome to ask a question here. We still have like 15 minutes to go. So, अगर उसमें आप कोई value addition देना चाहते हैं, we have had very good insights as of now. तीन चार take homes जो हम आज इस session से हम जो ले सकते हैं कि we should be really prepared. Preparedness for our future, for the time, जैसे medical insurances है, बाकी insurances and the most important is the social insurance. मैंने ये बहुत ज़्यादा लोग जो देखा है कि बच्चे जब बाहर चले जाते, तो elders जो है, they begin to feel very lonely. और पूरा टाइम ये दुख व्यतीत करते हैं कि वी डोंट हैव एनीबॉडी, हमारे पास कोई है नहीं किससे, मेरा घर पूरा भरा पूरा रहता था, अभी मैं पूरा अकेले हो गई, अकेले हो गया, एंड देयर इज नोबडी विद देम यू नो टू शेयर थिंग्स. तो ये जो सोशल इंश्योरेंस वाली बात जो मुझे बहुत इम्पोर्टेंट और बहुत ही अच्छी लगी, और इवन यू नो हाउ टू कीप ऑन रीजनरेटिंग योर ब्रेन सो दैट इट डज नॉट डीजनरेट, यू नो लर्निंग न्यू थिंग्स, छोटी छोटी चीजें से ही शुरू कर सकते हैं हम. आई नो वन लेडी, शी ज्वाइंड इंग्लिश क्लासेस एंड देन शी ऑल्सो ज्वाइंड ब्यूटी कल्चर के क्लासेस ज्वाइन किया. तो फिर मैंने उनको कहा कि आप अभी क्यों करना चाहती है, तो बोली कि मेरे दोनों बच्चे बड़े हो गए, उनकी पढ़ाइयाँ हो गई, अभी जॉब्स के लिए दोनों बाहर चले गए, मैं अभी अकेली हूँ, तो आई डोंट नो व्हाट टू डू विथ माय टाइम. तो ये इंटरेस्ट था मुझे तो मैं इसमें ये कर रही हूँ. इवन माय यंगर सिस्टर एक्चुअली शी स्टार्टेड स्पीकिंग पब्लिक स्पीकिंग एट अ वेरी पूरा, शी इज एन इंजीनियर
पर बच्चे होने के बाद में शी प्रिफर्ड कि मैं घर पे रह के बच्चों को देखूंगी, बट बच्चे जैसे ही 12th में चले गए तो शी स्टार्टेड पब्लिक स्पीकिंग एंड देन शी स्टार्टेड अ न्यू करियर ऑल टुगेदर. सो मुझे ऐसा लगता है कि नई चीजें इज क्वाइट इंटरेस्टिंग, बहुत अच्छी बात है. एंड ऑफकोर्स चेंजिंग द माइंडसेट, तो जितने भी लाइक माइंडेड लोग हैं, इफ वी कैन ब्रिंग अबाउट द चेंज इन द माइंडसेट ऑफ पीपल दैट वुड बी लवली. पर अगर आप में से किसी कोई भी अगर ऐसे चाहता है कि कोई भी स्पीकर से इफ यू वांट टू आस्क क्वेश्चंस और इफ यू वांट टू से समथिंग, यू आर मोस्ट वेलकम टू डू इट राइट नाउ. यस स्वाति, आई वुड लाइक टू ऐड समथिंग व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट इन इंडियन कल्चर. हमारे यहाँ अगर यूथ यंग जनरेशन का कोई भी बच्चा जब अपने पेरेंट्स को या इन लॉज के लिए इंडिपेंडेंट होने की बात करने लगता है तो जनरली ये मेंटेलिटी बन जाती है कि ये उनकी सेवा नहीं करना चाहता, इसलिए ये ऐसा कह रहा है क्योंकि ये भागना चाहता है उसकी सेवा से, इसलिए कह रहा है कि भाई आप अपना काम खुद कर लो. अगर भारत में मेट्रो सिटीज बहुत कम है, 3 tier cities और छोटे शहर कस्बे बहुत ज्यादा हैं, तो ये जो लाइफ आफ्टर 60 का जो फंडा है, दिस शुड स्टार्ट फ्रॉम द बेस ऑफ इंडिया विच लिव्स इन स्मॉल टाउन्स, स्मॉल सिटीज, जहां पर आज भी यही समझा जाता है, जहां पर आज भी अपने बेटे को इसलिए बड़ा किया जाता है ताकि वो बुढ़ापे में मेरी सेवा कर सके, अपनी बेटी को इसलिए बड़ा किया जाता है ताकि वो किसी दूसरे घर जाके किसी की सेवा कर सके. तो ये जो मेंटालिटी है ये बहुत गहरे तक हमारे देश में पैठ बनाए हुए है, और इससे बाहर निकलने का सबसे सही तरीका यही है कि हमें अपने बच्चों को भी और अपने बुजुर्गों को भी ये समझाना चाहिए कि सर्विंग योर पेरेंट्स और केयरिंग योर पेरेंट्स इज नॉट अ बैड थिंग, ये बहुत अच्छी बात है, बट डोंट सर्व देम इन द मैनर ऑफ फिजिकल डिपेंडेंसी, सर्व देम इन इमोशनल डिपेंडेंसी. उनको आप इमोशनली सपोर्ट करिए ताकि वो अपने जीवन में कुछ वो कर पाए जो वो करना चाहते हैं. उन्हें बिस्तर पर बिठाकर खाना देने की आदत मत डालिए, ये उनकी जिंदगी खराब करेगा. आपकी तो आपको डिपेंडेंट बनाए गए लेकिन उनके साथ भी ये गलत है, तो उनको शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से स्वतंत्र बनाने की जिम्मेदारी भी हमारी है जो हमें धीरे धीरे उनके अंदर डालनी है, उनको ये समझाना है. मैं शादी के बाद जब आई तो मैंने अपनी सास से कहना शुरू किया कि आप कोई कोर्स ज्वाइन कीजिए, आप कोई ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन कीजिए, चाहे वो पॉलिटिकल साइंस का हो, साइकोलॉजी का, आपको जो सब्जेक्ट अच्छा लगता है आप वो करिए, आप बीए करिए उसमें, आप एमए करिए उसमें, ताकि आपकी इंगेजमेंट उस तरफ बढ़े. आपको ये समझ में आए, आपको मूवी देखने जाना है आप अकेले जाइए. आप लोग किटी पार्टीज करते हैं, क्या करते हैं, एक 14-15 लोग एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं, खाना बनाते हैं, खाते हैं, क्यों? आप 15 लोग इकट्ठे होइए और एक नई जगह जाकर नई जगह एक्सप्लोर करना शुरू कीजिए, किसी नए शहर में जाइए, वहां के लोग कैसे रहते हैं देखिए. अपनी लेविश लाइफ छोड़िए, आप ये छोड़िए कि हमको 5-star होटल में जाना है जिसकी बुकिंग हमारे बच्चों ने कर दी है, हम वहां जाएंगे खाएंगे आ जाएंगे. नहीं, आप खुद से बुकिंग कीजिए कि आपको शहर में कहाँ रहना है, आपको शहर में क्या देखना है, उस शहर के लोगों से क्या सीखना है, वहां का लोकल खाना कैसा होता है. ये सब यूथ कर रहे हैं तो बुजुर्ग क्यों ना करें, तो हमें उनको प्रेरित करना होगा और ये सिंपल सी लाइन को समझानी होगी कि सेवा करना बुरा नहीं है, लेकिन सेवा मानसिक रूप से कीजिए, उनको मानसिक रूप से स्वतंत्र बनाइए, शारीरिक अक्षम मत बनाइए कि ठीक है आप बैठो हम सेवा करते हैं, सारा काम हम करते हैं, आप बस बैठो. तो ये उनके लिए गलत होगा, दिस इज एक्चुअली रॉन्ग विद दीज पीपल जिनको हम टोटली डिपेंडेंट बनाना शुरू कर देते हैं. तो ये मेंटेलिटी हमें भारत के छोटे शहरों से शुरू करनी पड़ेगी. या बट देन सो डिफिकल्ट, कितना मुश्किल है ये ना. अगर हमको ये छोटे शहरों से शुरू करना है तो हाउ डू वी एजुकेट हमारे जो विलेज में है ये अनंतता प्लीज. आई थिंक आंसरिंग आपका ही क्वेश्चन स्वाति जो बहुत ही वैलिड, और मैं बहुत अग्री करती हूँ अंकिता जी के साथ. और आप ही का क्वेश्चन जो आंसर मैं करने वाली थी, आप सबके पास टच स्क्रीन फोन है. आई थिंक फैमिली में सबके पास टच स्क्रीन फोन है. मेरी मेड दीदी के पास भी टच स्क्रीन फोन है, और रिक्शे वाले भैया के पास भी टच स्क्रीन फोन है, मेरी दादी के पास भी टच स्क्रीन फोन है, राइट? किसी के पास टच स्क्रीन फोन होना हमें ऑड नहीं लगता ना. पहले कितना ऑड लगता था किसी के पास मोबाइल फोन है, अभी बिल्कुल ऑड नहीं लगता. अभी किसी के भी पास हो हमें ऑड नहीं लगता, बिकॉज दिस इज हाउ कम्युनिटीज एंड कल्चर्स गेट बिल्ड, ट्रेंड्स गेट बिल्ड. जितने ज्यादा लोग एक काम करेंगे उतना ही ज्यादा उसकी नॉर्मैलिटी हो जाएगी. Absolutely.
इसीलिए ऐसे पैनल्स इतने इंपॉर्टेंट हो जाते हैं जहां पे बहुत सारे स्पीकर्स को, माइंडसेट्स को यूथ मास लेवल पे सुन सके, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग अपने घर में जब ये बात बोल रहे होंगे, मान लीजिए मेरी पूरी एक लाइन है जिसमें 20 जो है लोग 60 से ऊपर है, और वो 20 के 20 घर में सभी लोग जो है, जैसे अंकिता ने कहा, सभी लोग सेम बात करते हैं कि आप करो ना काम, ये अपॉर्चुनिटी है, जाओ करो. सो इफ एज एट अ वेरी मास लेवल, ये एक जने के मेरे करने से, अंकिता के अकेले अपनी सास को कहने से, मेरे को मेरी दादी के कहने से नहीं होगा, वो कहेंगी कोई नहीं कर रहा इस उम्र में, मैं कैसे कर सकती हूँ. वेन दे सी अ लॉट ऑफ पीपल फॉलोइंग ट्रेंड, बड़ा ही सिंपल है, एक किस्म की पैंट्स का ट्रेंड चल जाए तो आप देखेंगे छोटे से लेके प्लाजो पैंट्स जैसे, प्लाजो पैंट्स एक छोटे बच्चे से लेके मैंने 90 साल की महिला तक को पहने देखा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि सब कर रहे हैं ना, तो नॉर्मल है. आई थिंक जितना हम ज्यादा मास लेवल पे ज्यादा से ज्यादा इस चीज को करना शुरू कर देंगे, दैट इज वॉट वी हैव टू फिगर आउट हाउ, इंस्टेड ऑफ थिंकिंग दिस कांट हैपन, वी हैव टू फिगर आउट हाउ कैन वी मेक इट हैपन. और हम ऐसा क्या करें, कितना एवरी एज ग्रुप, एवरी पर्सन इन द हाउस होल्ड कॉन्ट्रीब्यूट टू इट, इंस्टेड ऑफ वी लाइक अब आपकी उम्र रहेगी इस उम्र में कहाँ जाओगे, इंस्टेड ऑफ दैट वी हैव टू एक्चुअली गो अहेड एंड बी लाइक ओके आपकी उम्र है, एंड सिर्फ मेरे और अंकिता हम दो लोग के अकेले करने से नहीं होगा, विनोद जी के आपके करने से अकेले नहीं होगा. सो एवरीबडी नीड्स टू हैव दैट माइंड चेंज, एंड इफ वी डू इट एट अ मास लेवल देन द ट्रेंड वुड चेंज, देन पीपल वुड स्टार्ट डूइंग इट एक्चुअली, इज व्हाट आई थिंक. एब्सोल्युटली आनंदिता, एब्सोल्युटली. एंड रिसेंटली अगर आपने ध्यान दिया होगा तो बहुत सारा फेसबुक पे भी और डॉक्यूमेंट्रीज ऐसी बहुत छोटी छोटी एड्स निकल रही है जहाँ पे एल्डर्स को एनकरेज किया जा रहा है. यू नो आई रिमेम्बर वन, एक छोटी सी मूवी थी जहाँ पे बच्चे को डांस सीखना था और उसकी ग्रैंड मदर उसको फिर सिखाती है, एंड देन हाउ ही गोज एंड टीचेस हिज फ्रेंड्स. तो ऐसे छोटे छोटे फिल्म्स है, छोटे छोटे डॉक्यूमेंट्रीज है, जिससे ये वी कैन सी दैट चेंज हैपनिंग एंड वी कैन सी थिंग्स हैपनिंग. अभी पेरेंट्स ने भी शादी फिर से करना चाहिए या कंपेनियन लेना चाहिए या दोस्ती तो भी करना चाहिए, ये भी काफी सारे जो यूथ है वो बात करते हैं. तो दैट इज वेरी एनकरेजिंग. सो आई थिंक वी कैन कैप्चर द होल you know, our discussion today on a few things. Now, the what I have you know heard after listening to you, and mere to mere bhi life mein experiences aise bahut aaye hain jahan pe maine bahut hi dynamic elderly logo se mili hu, to main kabhi bhi unko underestimate nahi karti hu, because I know that you know they are khazana. Aur bas apne aap ko agar unhone explore kiya khud se, to they can really do well. So extremely important, the first step I think that we should all be ready irrespective of our age. Ek bar aapne kaam karna shuru kar diya to I think we should all be ready for whatever comes in the future. And dependency jo hai logo ke upar, kisi ke bhi upar, you know, wo thodi kam karke apni apna khud ka social insurance बढ़ाना चाहिए, अपना खुद का सेल्फ इम्पोर्टेंस भी बढ़ाना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है. और फिर चेंज इन द माइंडसेट जो हम धीरे धीरे अभी सोसाइटी भी कर रही है, एंड इफ यू कैन, जहां जैसे एक रिपल इफेक्ट होता है, जैसे आप, जैसे आनंदिता यू सेड, हम लोग तीनों मिलकर कुछ नहीं कर सकते, चार लोग पांच लोग मिलकर नहीं कर सकते, बट इफ यू कैन डू इट एंड यू कैन स्टार्ट अ रिपल इफेक्ट, इवेंचुअली इट विल कैच अप, आई फील. So we can all start doing it proactively, थोड़ा सा proactively awareness बढ़ा सकते हैं और नए चीजें सीखने में encourage कर सकते हैं हम लोग हमारे elders को. And of course always keep like मुझे तो वो बहुत अच्छा लगा कि you need to keep your purse strings in your hands. So Vinod sir ने बहुत important बात कही है. He's a finance and auditor and a financier. So, you know, he's into finance and auditing and all that. So he understands the importance of monetary, and we all do actually. Elders, agar kisi aur ke upar dependent ho gaye financially, to wahi unka aadha pura khatam hi ho jata hai, you know. So I think that is a great takeaway. So we should all also be careful. So thank you so much, every one of you. Vinod sir, thank you so much for being here. Ankita and Anandita, thank you so much for being a part of this discussion and adding so much of value and insights about life after 60 from your own experiences and whatever that you have learned in your life. Thank you so, so much. I will give it over to Muskan. Are you there, Muskan? Thank you, ma'am. Yeah.
On behalf of audience, yes, you were saying something, ma'am. No, I just said thank you. Okay. On behalf of Orange City Literature Festival, I would like to thank all our panelists for joining us today. Your session was highly enlightening. Thank you so much. Thank you. 20 years of existence. 2 universities. 23 educational institutes. Offering 137 courses. Thai Sony Group of Institutions, a vision beyond.